Good morning class. Today we are going to study next chapter, that is about preposition. I hope you all have completed all the exercises of adverbs. So today we are going to study chapter number 17. That is prepositions. Its name is preposition. That means which comes first. It means that which comes first. Preposition, you must have heard about it and you must have used it in different kind of sentences in your daily use, in your copy use, in your any kind of sentence. Whenever you make, you just need to put the preposition to complete your sentence. So sometimes the preposition are must, sometimes the preposition are not used in the sentence. Okay, so let me tell you where the preposition is used. You know that when we need preposition is used and needed when we are going to tell the relation between two objects within the same sentence. Video? What kind of video, my dear? Ma'am, I have not seen the... What? Kya ho, bete, Hindi mein bol do, samajh jaye. Ma'am, screen is not visible. Bete, jisko screen nahi dikh rahi hai, wo wapas se rejoin kare, kyunki screen yahan pe maine share kari hui hai. Theek hai? Aur bachcho ko dikh rahi hai ki nahi? Okay, so let me explain it. What is preposition? Preposition is that thing by which we can make a relationship, we can prepare a relationship between two different objects in a sentence. Two different objects, I am telling about objects, matlab do cheeze, do subject ke beech mein jo sambandh batata hai, wo kya hota hai? Preposition. या कह सकते हो कि दो नाउन के बीच में जो संबंध बताता है उसे हम क्या कहते हैं? प्रपोजिशन. लेट मी गिव यू वन एग्जांपल. लाइक टी इज इन द कप. यह है सेंटेंस. इस सेट में देखो आप लोग, यहाँ ये टी जो है कि एक ऑब्जेक्ट है एंड सेकेंड ऑब्जेक्ट इज कप. सो यू सी दैट दिस ऑब्जेक्ट एंड दिस ऑब्जेक्ट इज कनेक्टेड. First, what is there in the sentence? You see, this is an article. Article, there is no use of article. Just to give a little more focus on the object, we put article. Now, this is the verb. It is helping verb. And this one is preposition. So, you see that this is the word by which we can make a relationship between tea and cup. Understood? So tea and cup both are objects and both are introduced and the relation has been introduced by in, the word in, that is preposition. So class, did you understand what I have told you? That whenever we want to tell the relationship between the subject and the object, we generally put the word preposition to tell the position, to tell the position of something, like some noun. Okay, to tell the position of some noun we use preposition. Okay, so class, there are many examples of preposition. So let's see some examples of preposition. First one, on, in, at, from, for, under, before, after. So many words are there of preposition. Okay, so you see that what I have told you, that the preposition are these words. Those are
in, on, at, from, for, under, before, after, over, many are words are there, etc. So we will see those uses, the uses of those words. So first we should know the types of preposition. So the preposition of place and preposition. So first one, the first kind of preposition is the preposition of place. Preposition of place. The first one is preposition of place. So preposition of place is tells you that if some object is kept anywhere, okay, if some object is kept anywhere, where it is, it is telling the status. Any word which tells the status and the location of something, the word will be the preposition of place. It means कोई भी object है वो कहाँ पर रखा हुआ है, उसकी स्थिति क्या है, वो किसके ऊपर रखा हुआ है, किसके नीचे रखा हुआ है, उसकी exact location क्या है. तो वो जो location define करते हैं वो हम किससे करते हैं, preposition से करते हैं. तो अब प्लेस और प्रपोजिशन के लिए जितने भी वर्ड्स आते हैं उन वर्ड्स को हम यहाँ लिखेंगे. पहला है आपका अबव. अबव का मतलब क्या होता है, ऊपर. दूसरा अक्रॉस, किसी चीज के पार करते हुए के लिए एक क्रॉस लगाते हैं. इन, इनका मतलब होता है अंदर. एट का मतलब किसी स्पेस और किसी सर्टेन प्लेस के लिए एट लगाते हैं. ऑन द राइट मतलब किसी राइट प्लेस, मतलब किसी चीज के दाहिने साइड. देन बिटवीन, किसी दो चीजों के बीच में. अमंग, बहुत ढेर सारी चीजों के बीच में. अमंग. बिहाइंड मतलब क्या होता है, इसको बिहाइंड नहीं पढ़ते, इसको बिहाइंड पढ़ते हैं, बिहाइंड. ओके. नेक्स्ट बिलो, इसको भी बिलो नहीं पढ़ते, इसको बिलो पढ़ते हैं. बिलो, बिलो मतलब नीचे. नेक्स्ट डिसाइड, डिसाइड मतलब बगल में. नेक्स्ट बियॉन्ड, किसी चीज के पार, इसे बोलेंगे बियॉन्ड द वॉल. ओके. नेयर, नेयर मतलब पास में. ऑन मतलब किसी चीज के ऊपर. ऑन द लेफ्ट मतलब लेफ्ट साइड में. अंडर किसी चीज के नीचे. अपॉन मतलब किसी चीज के ऊपर. बेनेथ मतलब नीचे. नेक्स्ट मतलब बगल में, ठीक बगल में. ठीक है. सो दीज आर द वर्ड्स ऑफ प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस. ओके. सो लेट्स सी सम एग्जांपल्स यूजिंग दीज वर्ड्स. फर्स्ट वन, द बिल्डिंग. अ बिल्डिंग इज विजिबल. Across the road. Ruba, Ruba Devi, kindly mute your mic. Okay. So the building is visible across the road. You see in the sentence, The word across is telling that if somebody see some building next side, the another side of the road, he is telling that the building is visible across the road. मतलब कि road के पार, road के उस पार, अगर मैं road को पार करके जाता हूँ तो उस पार क्या है, building है, building दिखाई दे रही है. तो यहाँ पे अक्रॉस लगाने का मतलब क्या हो गया कि कोई चीज किसी चीज को पार करने पर प्राप्त होगी. तो ज्यादातर मैं आप लोगों को बता दूं, अक्रॉस का यूज दो तीन जगहों पर ही होता है. पहला, रास्तों के लिए. किसके लिए यूज होता है, रास्तों के लिए, पेवमेंट के लिए. पेवमेंट, रोड, फुटपाथ, रिवर, ब्रिज, ये सारी चीजों के लिए अगर हम किसी रास्ते को पार करते हैं, जैसे रोड भी एक तरीके का क्या है,
रास्ता है, पेवमेंट रास्ता है, फुटपाथ रास्ता है, नदी रास्ता है। तो एक तरीके का जो रास्ते होते हैं उन्हें पार करने के लिए हम ज़्यादातर किसका यूज़ करते हैं, अक्रॉस का यूज़ करते हैं। आप पहले मेरी बात सुनो आप लोग, ये कि नदी का जैसे क्या है, अब देखो ये है आपकी रिवर, ठीक है। अगर कोई चीज़ कोई आदमी यहाँ पर खड़ा है तो इसके लिए अक्रॉस यूज़ नहीं करेगा, इसके लिए यूज़ करेगा, ठीक है। यहाँ अक्रॉस होगा, अक्रॉस का मतलब यहाँ से यहाँ, इसका ये मतलब नहीं होगा। उसका इशारा दिशा कौन सी होगी, उसकी डायरेक्शन ये वाली होगी, मतलब नदी का एक से दूसरा किनारा जाना पड़ेगा, ठीक है। रोड का भी क्या हो जाएगा, एक एज से दूसरा एज जाना पड़ेगा, समझ गए आप लोग, तब अक्रॉस का यूज करेंगे। दूसरा है बिहाइंड, बिहाइंड का यूज हम कहाँ करते हैं, जब चीजें इस तरीके से, इस आदमी के लिए ये बिहाइंड होगा, ठीक है, इस आदमी के लिए ये बिहाइंड होगा, हमारे लिए ये सब क्या है, सामने सामने है, लेकिन इस आदमी के बिहाइंड कौन सा होगा, ये इसके बिहाइंड, ये इसके बिहाइंड, ये इसके बिहाइंड, ये समझ में आया। नेक्स्ट है आपका बिसाइड, अब इस आदमी के लिए बिसाइड कौन सा हो जाएगा, ये वाला और ये वाला, ठीक है, और यही नेयर भी होगा, ठीक है, यही नेयर भी होगा। नेक्स्ट है आपका बियॉन्ड, बियॉन्ड का ये देखिए, जैसे अगर मानो कि यहाँ कोई ऐसे कोई वॉल है, ठीक है, और यहाँ एक बच्चा खड़ा है, यहाँ पे एक बच्चा खड़ा है, तो इस आदमी यह क्या बोलेगा, इसका मानो नाम हम्प्टी है, इसका नाम डम्प्टी है, तो हम्प्टी विल से दैट हम्प्टी, सॉरी डम्प्टी इज बियॉन्ड द वॉल, डम्प्टी इज बियॉन्ड द वॉल, ही विल टेल, ओके। नेक्स्ट बाय, बाय इज यूज्ड मेनी टाइम्स एंड इन द डिफरेंट कंडीशंस। फर्स्ट वन, बाय इज यूज्ड व्हेन वी आर टेलिंग द टाइम, ओके, बट बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट द प्रपोजिशन ऑफ प्लेस, सो बाय इज यूज्ड व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट सम प्लेस, बाय इज यूज्ड टू टेल दैट समथिंग इज नियर दैट समथिंग, लाइक इफ यू आर गोइंग टू some place, like you are going to club, okay, like you are going to the club, so you will see if somebody asks you that where is the police station, and you know that the police station is just beside the club, so you will tell that if you will reach by the club, you can get द पुलिस स्टेशन। सो इस तरह से क्या होता है, ये बाय वर्ड का यूज कहाँ करते हैं, जो नियरर की बात करते हैं, बाय मतलब उसके ठीक बगल में है या उसके ठीक किनारे पर है, तो ज़्यादातर बाय का यूज़ किनारों पर किया जाता है, किनारे के लिए, किनारा। अब किनारा किस किस चीज़ का होता है, जैसे लेक का किनारा होता है, नदी का किनारा होता है, समुद्र का किनारा होता है, जिन जिन चीज़ों का किनारा होता है उन लोगों के लिए हम बाय का यूज़ करते हैं, या फिर कह सकते हैं उसके ठीक बगल में है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका नेयर, नेयर का मतलब मैंने आपको बता ही दिया है। एट का मतलब देखो, आप देखो एट क्यों यूज होता है, एट का यूज तीन तरीके से होता है और तीन अलग अलग जगह होता है, लेकिन मैं प्लेस वाली बात बता रही हूँ। जब प्रपोजिशन एट इज यूज एज द टू टेलिंग अबाउट सम प्लेस, तो एट का यूज हम किसी छोटी प्लेस के लिए करेंगे, छोटी प्लेस मतलब जैसे क्लास, क्लास कैसा है, छोटी प्लेस है, ठीक है, या स्कूल छोटा प्लेस है, ठीक है, और कह सकते हो जैसे अगर आपसे कोई पूछे कि वेयर इज योर फादर, तो क्या बताओगे, इन ऑफिस, नहीं गलत हो जाएगा, क्या बताओगे, एट ऑफिस, क्या बताओगे, एट ऑफिस, क्योंकि वो क्या है, ये एक सर्टन प्लेस है, क्या है, एक सर्टन प्लेस है। क्लास समझ में आ रहा है मैं क्या बता रही हूँ, काइंडली रिप्लाई मी, हाँ ना समझ में आएगा तो अभी मैं आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगी तो आप लोगों को पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसलिए आपके बुक में एक पिक्चर भी दी हुई है, उस पिक्चर से आप पूरा समझ सकते हो। अब मैं वो पिक्चर वाला आप लोगों को नहीं सॉल्व करा पाऊंगी क्योंकि जिसके पास बुक है वो यहाँ पर पिक्चर सेंड कर सकता है, किसी के पास है बुक तो यहाँ मैसेज बॉक्स में वो पिक्चर सेंड कर सकता है। प्लीज Can anyone send
kindly click the pic and send it to in this message box. Not in my WhatsApp. Nobody will send me on my WhatsApp. Just send it in this message box. It means Teams message box. Okay? Chat box में आपको send करना है. तुरंत send करिए. Its page number is 138. Have you sent? Class, do it fast. Please do it fast. Anybody has sent? Ma'am, I have sent. It is going. Till it is coming, let's do the next exercise B. Okay, next exercise B. When it will come, I will tell you. Okay? It has gone. Yes, ma'am. But it is not appearing here. It didn't appear. Okay, it's okay. In WhatsApp class, I will tell you. Okay. Till let's complete the B1. Okay. Exercise. Okay. Wait. Okay. So class, like exercise B we are going to solve. The first one, the boy is standing dash the two children. Is a football player. The boy standing dash the two children is a footballer. Football player. Okay. So you see that the boy standing dash the two children is a football player. तो यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि ये लड़का जो खड़ा है वो कहाँ खड़ा है? दो बच्चों के कहाँ खड़ा होगा? Obviously दो बच्चों के बगल में तो खड़ा होगा नहीं, बीच में खड़ा होगा ना. तो क्या हो जाएगा? Between. क्या हो जाएगा यहाँ पर? Between. Class समझ में आ रहा है? दूसरा मैं बता देती हूँ एक और. Okay, it is Nina is standing dash of the office desk. The question is, okay, so it is saying ki Nina khadi hai, kahan khadi hai? Of the office desk. Office desk ke kahan khadi hai? Batao. ऑफिस डेस्क के वो ऑन दी लेफ्ट लिखेगा यहाँ पे. क्या लगेगा? ऑन दी लेफ्ट. क्योंकि यहाँ पर देखो बच्चों, ऑलरेडी यहाँ पर क्या लग गया है? प्रेपोजिशन लग गया है. तो ऑब्वियसली अगर यहाँ प्रेपोजिशन ऑलरेडी लग चुका है तो यहाँ पे जो प्रेपोजिशन आएगा वो क्या होगा? फ्रेजल होगा. कैसा होगा?
फ्रेजल प्रपोजिशन होगा, ठीक है, ऑन द लेफ्ट। नंबर थ्री इज वेरी लॉन्ग, आई एम नॉट गोइंग टू राइट। क्लास प्रैक्टिस इट योरसेल्फ, अदरवाइज यू वोंट बी एबल टू कंप्लीट इट एनीवे, क्योंकि इसको जब तक आप सॉल्व नहीं करोगे यू वोंट बी एबल टू डू इट इजली। ओके, सो प्रैक्टिस इट एट योर होम एंड इफ यू विल हैव एनी प्रॉब्लम काइंडली लेट मी नो। ओके, नाउ इट इज टेलिंग यू अबाउट द करेक्ट यूज ऑफ सम प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस। फर्स्ट वन इट इज टेलिंग अबाउट अमंग एंड बिटवीन। आई हैव टोल्ड यू ऑलरेडी दैट अमंग इज यूज्ड व्हेन समथिंग वी आर कंपेयरिंग विद मेनी पीपल। Somebody is compared with many people, then we use among. Among का मतलब भी होता है बीच में, और between का मतलब भी होता है बीच में। लेकिन between का use कहाँ तक करते हैं, जब हम किसी दो लोगों की बात कर रहे होते हैं, जैसे दो लोगों के बीच में हुआ ना, तो यहाँ between use किया। Among का use हम कहाँ करते हैं, जैसे कि ढेर सारे लोग हो और उनमें से कोई एक की बात हम कर रहे हो, तो वहां पे हम अमंग का यूज करेंगे। जैसे मैं कहूँ कि सरिता इज ऑन द फर्स्ट पोजीशन अमंग ऑल द गर्ल्स, तो मैं कहूंगी कि सरिता जो है वो सारी गर्ल्स में क्या है, फर्स्ट पोजीशन पे है। ये बात सच है कि हम उसके बीच की ही बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये होगा। अब कभी कभी ये नहीं होता है, कहते हैं कि हमारे बीच एक फुटबॉल प्लेयर भी है, तो हम क्या बोलेंगे, देयर इज वन फुटबॉलर अमंग अस, मतलब हमारे बीच एक फुटबॉलर भी है। तो ये कहने का मतलब क्या हुआ, हमने ढेर सारे लोगों के बीच में एक आदमी की पहचान बताई। नेक्स्ट है आपका ऑन और अपॉन। अब इन दोनों में डिफरेंस देखो, ऑन का मतलब होता है हम ऑन का यूज, अपॉन इज यूज विद द थिंग्स इन मोशन, वेयर एज बोथ ऑन एंड अपॉन कैन यूज व्हाइल इंडिकेटिंग थिंग्स आर रेस्ट। ऑन एंड अपॉन, जब कोई चीज स्टैटिक होती है, स्टैटिक मतलब जब कोई चीज चल नहीं रही होती है, उसकी स्थिति बताने के लिए हम ऑन का यूज करते हैं। लेकिन अगर कोई चीज चल रही होती है किसी चीज के ऊपर, तो हम उसके लिए अपॉन का यूज करते हैं। जैसे मैं बोलूंगी कि कप इज ऑन द टेबल, ठीक है, मैं कहूंगी कप जो है वो टेबल के ऊपर रखा हुआ है, तो यहाँ पर ऑन का यूज है, क्योंकि वो सिर्फ रखा हुआ है, चल नहीं रहा है कप खुद से चल नहीं रहा है। लेकिन अगर मैं कहूँ एंड आंट इज मूविंग अपॉन माय लेग, मेरे लेग के ऊपर वो क्या कर रही है, चल रही है, मूविंग चल रही है, तो क्या हो गया, हमने अपॉन का यूज कर दिया। डिफरेंस समझ में आया क्लास, इसके बाद नेक्स्ट है आपका इन और ये है आपका एट। अब देखो इन और एट में क्या डिफरेंस है, इन और एट में बहुत छोटा सा डिफरेंस है, समझ लोगे तो आ जाएगा। इन का मतलब क्या हुआ, किसी चीज के अंदर, और एड का मतलब हो गया किसी चीज पर और अंदर, दोनों में डिफरेंस है ना। पर का मतलब कोई चीज कहीं पर रखी हुई है, तो वो एड हो जाएगी, और इन का यूज हम तब भी करते हैं जब किसी चीज की कोई अंदर होती है, या फिर दूसरा बात, इनका यूज हम तब करते हैं जब कोई बड़ी प्लेस होती है, और एड का यूज किसी छोटी प्लेस के लिए। जैसे मानो इलाहाबाद के अंदर क्या है, नैनी आता है, इलाहाबाद एक जिला है, ठीक है, एक डिस्ट्रिक्ट है, एंड नैनी कम्स अंडर दी इलाहाबाद, ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, माय हाउस इज एट नैनी इन प्रयागराज। ओके, ठीक। अब इसके अलावा अगर मैं कहूं माय फादर इज एट द ऑफिस, ठीक है, मतलब मेरे पापा कहाँ हैं, ऑफिस में हैं। एट का मतलब भी मैं होता है, और इनका मतलब
लेकिन क्या है, ये एक इंस्टीट्यूशन है इसलिए हम यहाँ पर एट लगा रहे हैं, ठीक है। लेकिन इन इन क्या करता है, और ज्यादा डिफाइन करता है, क्या डिफाइन करता है कि वो आखिर है कहाँ। अगर मैं ऑफिस के अंदर खड़ी हूँ और पापा भी ऑफिस के अंदर बैठे हैं, लेकिन अब कैसे बताओगे कि कोई आदमी कहाँ पर है, तो तब कोई व्यक्ति ये कहेगा कि माय फादर इज इन द कैबिन, इज इन द कैबिन। समझ गए, तो ये हो गया आप लोगों को, मैंने इन और एट का डिफरेंस समझा दिया। नेक्स्ट है आपका ओवर एंड अबव। इन दोनों का मतलब क्या होता है, कोई चीज किसी चीज के ऊपर होती है तो हम ओवर और अबव का यूज करते हैं, ठीक है। तो कई बार हम दोनों को ही किसी चीज के जैसे कोई भी चीज आपके ऊपर है, कोई भी चीज आपके ऊपर है तो हम उसके लिए ओवर या अबव का यूज करेंगे। जैसे जैसे मैं हूं, हम पतंग उड़ाते हैं, ठीक है। इफ वी आर फ्लाइंग अ काइट, काइट हमसे ऊपर उड़ेगी ऑब्वियसली, सो व्हाट वी से, वी से द काइट इज फ्लाइंग ओवर द स्काई, ठीक है। तो यहां पर क्या है, हमसे ऊपर है, ठीक है। दूसरा जैसे मैं कहूं कि अगर जैसे कोई रोड है, ठीक है, एक रोड है, रोड के ऊपर ब्रिज बनाया गया है, ठीक है, ये ब्रिज है रोड के ऊपर बनाया गया है, तो मैं क्या कहूंगी, मैं कहूंगी द ब्रिज इज अबव द रोड। इसलिए तुम लोगों को पता होगा कि जो रोड के ऊपर ब्रिज बनाए जाते हैं उन्हें ओवर ब्रिज कहा जाता है ना, इसीलिए कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अंडर और बिलो। हाँ, इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। अंडर और बिलो दोनों का ही यूज किसी चीज के नीचे के लिए किया जाता है, जैसे किसी चीज के ऊपर के लिए ओवर और अबव का यूज किया जाता है, उसी तरह नीचे के ओवर, क्या ओवर का ठीक उल्टा क्या होता है, अंडर, और अबव का ठीक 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 ऑपोजिट क्या होता है, बिलो, ठीक है। तो जैसे ओवर और अबव का यूज करते हो वैसे ही अंडर और बिलो का यूज करोगे, ठीक है। अंडर और बिलो का यूज में थोड़ा डिफरेंस होता है, इसको जानो। बोथ अंडर एंड बिलो आर यूज टू इंडिकेट लोअर देन समथिंग, वी कैन यूज ईदर ऑफ देम। बिलो इज यूज टू सजेस्ट बींग लोअर इन मेजरमेंट, एंड अंडर ऑल्सो इंडिकेट्स वर्टिकली बिलो, इट ऑल्सो सजेस्ट आइडिया ऑफ कॉन्टैक्ट। अब ध्यान देखो, जो मैं बताने जा रही हूँ वो जनरली समझ में नहीं आता है, ठीक है, और बच्चे गलती कर देते हैं। देखो, पहली चीज तो बिलो का यूज हम तब करते हैं जब हम किसी चीज के मेजरमेंट की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, मेजरमेंट की बात करते हैं। जैसे मैं बोलूं कि टुडेज टेम्परेचर इज बिलो देन यस्टरडे, तो कल का टेम मतलब आज का टेम्परेचर कल से क्या है, कम है, सीधी सी बात है। हम क्या करते हैं, टेम्परेचर को एक मेजरमेंट में मनाते हैं, नापते हैं ना। इसमें क्या होता है कि जो पारा होता है हमारा, जो हमारा मरकरी होता है, उसकी जो वो होती है, उसकी जो लेवल्स होते हैं, वो डिसाइड करते हैं कि कितना टेम्परेचर है। तो ये जो टेम्परेचर का जो ये होता है मार्क होता है, इसको क्या करते हैं, हम एक सीरीज की तरह नाप कर चलते हैं। तो ये जो मेजरमेंट है इसमें हम बिलो का यूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम अंडर का यूज नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये बिलो और अंडर का अंतर समझ लो, तो ठीक है। तो पहली चीज तो बिलो का यूज हम कब करेंगे, जब हम किसी मेजरमेंट की बात कर रहे होंगे, ठीक है, नहीं तो उसके अलावा, मतलब ये तो सर्टेनली मेजरमेंट के लिए हम बिलो का यूज करेंगे, लेकिन उसके अलावा अगर किसी चीज की पोजिशन हमसे नीचे है, कोई चीज किसी चीज के नीचे है, तो वहां पर जनरली हम बिलो और अंडर दोनों का ही यूज कर सकते हैं। उसके अलावा कॉन्टैक्ट भी एक बहुत इंपॉर्टेंट मैटर करता है, कैसे, जैसे कोई किसी पेड़ के नीचे एक डॉगी बैठा हुआ है, तो हम क्या बोलेंगे, डॉग इज अंडर द ट्री, द डॉग इज अंडर द ट्री। तो यहां पर ये क्या बता रहा है कि वो चीज उसके ठीक नीचे बैठी हुई है। उसके अलावा एक और चीज होती है, मैं आप लोगों को बता दूं,
अंडर का मतलब क्या होता है, कोई चीज यहाँ पर रखी हुई है और उसके ठीक नीचे कोई चीज रखी हुई है तो हम अंडर का यूज करते हैं। लेकिन अगर कोई चीज किसी चीज का ठीक नीचे रखी हुई है, मतलब ये है और इसके ठीक नीचे रखी हुई है, तो हम इसके लिए अंडर नीथ का यूज करते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। जैसे मानो कि आपकी कैट है, ठीक है, और कैट कंबल के नीचे सो रही है, तो आप क्या बोलोगे, द कैट इज अंडर नीथ द ब्लैंकेट, ठीक है। ये चीजें जो है वो याद कर लेना और इसको एकदम दिमाग में सेट कर लो, ठीक है। तो ये आपका इतना मैंने बता दिया, तो आज आपका एग्जाम, आपका होमवर्क है ए बी सी, ओके। थैंक यू एवरीवन।